ये कैस्टर प्लांट है जिसे हिंदी में अरंडी या अंडा भी कहा जाता है। इसका वैज्ञानिक नाम रिसिनस कम्युनिस है, जो फैमिली यूफोर्बिएसी का पेरिनियल फ्लावरिंग प्लांट है। ये साउथ ईस्टर्न मेडिटेरियन बेसिन, ईस्ट अफ्रीका एवं इंडिया का स्वदेशी प्लांट होता है, लेकिन ट्रॉपिकल रीजन पर बड़े पैमाने में उगाया जाता है। इनके स्टेम से पेपर बनाया जाता है, जबकि इनके सीड्स से फर्टिलाइज़र। इनके ऑयल का मेडिसिनल उपयोग कॉन्स्टिपेशन, हेयर, स्किन, रिंगवर्म एवं रूमेटिज्म में